और अब आगे बढ़ते हैं। दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस पर पठान का दबदबा जारी है। फिल्म पठान के रिलीज के एक हफ्ते के बाद फिल्म का कलेक्शन 500 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का बिजनेस कर लिया है। फिल्म ने शाहरुख खान की 4 साल के लंबे समय के बाद सिनेमा घरों में वापसी है। इस बीच किंग खान ने फिल्म की रिलीज के बाद अपने प्रशंसकों को जबरदस्त प्रतिक्रिया के लिए धन्यवाद दिया। वहीं बहिष्कार करने वालों को लेकर किंग खान ने कहा कि उद्योग जो कुछ भी करता है या कहता है वो मनोरंजन के लिए है, ना कि किसी की भावनाओं को आहत करने के लिए। इस बीच शाहरुख खान ने अपने सह कलाकारों दीपिका और जॉन को दिलचस्प बताया है। किंग खान ने कलाकारों को अमर अकबर एंथनी कहा। This is an experience which is still not sunk in. अभी तक हमको ये एहसास भी नहीं हुआ है कि ये फिल्म जो है कितना लोग इसको प्रेम दे रहे हैं। एंड दैट्स वाई इस वाले इंटरव्यू में जो हमारा पहला इंटरव्यू है, हम कुछ ज्यादा ही शुक्रिया अदा करेंगे भगवान का, गॉड का, अल्लाह का। वी विल बी थैंकिंग ऑल द पीपल इन्वॉल्व विद दिस फिल्म, ऑल द मीडिया, एंड ऑल्सो आई वुड लाइक टू से द पावर्स दैट बी, बिकॉज देयर वर टाइम्स व्हेन वी हैड टू मेक कॉल्स टू पीपल and say कि प्लीज हमारी फिल्म को प्रेम से रिलीज करवा दें, and they all took charge of it and we were so happy that the film was released with so much। मेरे लिए सबसे बड़ी शुक्रिया अदा की बात ये होती है कि लोग फिल्म प्रेम से देख सकें। हालांकि हमारे कुछ दोस्त हैं जो स्क्रीन में इतना चिल्ला रहे हैं और चला, मेरे को लगता है 2-4 सीटें तो तोड़ी होंगी, बट स्टिल it should not hurt anyone, it should not disturb anyone, because film watching, film making, film experience is an experience of love, and we should appreciate that. So I'm thankful to everybody who has helped us out without making it a big thing, just helping us out, making a fine film, releasing it for fine people, and hopefully it will give fine feelings to the world. Very important, मुझे शाहरुख के साथ काम करने का मौका मिला। Like you know, we all say Shahrukh today is I don't think he's an actor anymore, he's an emotion. So, क्या बात है, बिल्कुल सही। It's beautiful. इसीलिए I nearly went to kiss him in a lot of the scenes. So it was a beautiful experience. We had a good time. This is something Shahrukh taught me in my very first movie. He said, try and work with people you know you're going to have a good time with. There's no tension, it's such a lovely atmosphere to work in. And I think that's what the audience is taking back as well. But I think more importantly, the intent with which we made this movie, with just pure love and joy, and to bring the audience together and to hopefully bring joy into their lives.